अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में आप मेरे साथ दारुल गुफरान होटल का विजिट करेंगे। Have you decided to perform Hajj or Umrah this year? Welcome to Safwat Al Hufran Hotel. Why Safwat Al Hufran? Safwat Al Hufran Hotel is located in Al Safwa Towers, steps away from King Abdul Aziz Gate, which is closest to the Holy Kaaba. The hotel has a variety of rooms, ranged from special rooms and suites to family ones, all prepared and equipped at the highest level. The hotel has 324 rooms of various sizes, depending on the choice of our esteemed guests. All of these rooms have a tea and coffee corner, minibar, satellite channels, free wireless internet, a safe for the valuables. Al Safwa Towers includes a mall and a supermarket. You can also pray with the Imam of Masjid Al Haram of Mecca, in a chapel directly overlooking the Holy Mosque, which is located in the Safwa Towers. Visit us at Al Dana Restaurant. Enjoy preparing your main course with the chef at all times through the open kitchen. And no matter how many desires you have in the quality of food, you will find it available through what we offer. From the Oriental, Indian, International and Asian cuisine that we stand out for. In the lobby lounge, taste the best coffee, tea, fresh juices, snacks and ice cream, which you can enjoy all day long. In an atmosphere of luxury and modernity, with internet service available. This hotel offers a range of special services that guarantees you the best stay. Businessman center, meeting room equipped for various uses. Limousine service for transportation to and from the airport Medina and other destinations. 12 elevators for guests. Free internet. Safe deposit box. Laundry service. Bellman. Parking. Shops. And wheelchairs. All this put Safwat Al Hufran Hotel at the forefront of hotels on global booking sites like Booking.com and TripAdvisor. On Booking.com, Safwat Al Hufran Hotel got rated 8.8. As for TripAdvisor, the hotel ranks high ahead of 425 hotels in Mecca. The hotel offers easy booking services, 24 hours a day, 7 days a week, where you can book directly through our website, www.hufran-maca.com, or by contacting the Hotel Reservations Department directly, or send us an email, or by sending us a message on WhatsApp, in addition to all of our social media accounts, Facebook, Twitter, Instagram. Safwat Al Hufran Hotel. Marvelous luxury in Haram vicinity. जी, तो आपने सफवा होटल के बारे में इन्फॉर्मेशन सुनी। अब आपको मैं इसकी लोकेशन बताती हूँ। ये निशान के तौर पे आप देख सकते हैं कि ये हरम शरीफ के बिल्कुल सामने है। ये हरम की फ्रंट रोड है, बिल्कुल जो हरम के सामने है। ये दारुल गुफरान सफवा होटल वहाँ पे है, बिल्कुल हरम के सामने। जो रोड आती है उसको इजाद रोड कहते हैं। 3 नंबर वॉशरूम से गुजर के जब आप सीधा जाते हैं ना, सामने वाली रोड वहाँ पे है ये। उसके अलावा 3 नंबर वॉशरूम के साथ भी अंदर रास्ता जाता है सफवा की तरफ। आप ये देख सकते हैं, ये 3 नंबर वॉशरूम के साथ अंदर की तरफ रास्ता जा रहा है सफवा के साथ। ये दो दरवाजे बने हैं, एक 3 नंबर वॉशरूम की तरफ से जाता है, दूसरा जो रास्ता क्लॉक टावर की तरफ जाता है उससे पहले जाता है। ये वो रास्ता है जो 3 नंबर वॉशरूम के राइट साइड से जाता है, एक 3 नंबर वॉशरूम के सामने से जाता है। ये रास्ता 3 नंबर वॉशरूम के साथ से जाता है, इसके साथ आगे क्लॉक टावर है। आप आराम से यहाँ से अंदर जा सकते हैं। उसके अलावा क्लॉक टावर के मेन एंट्रेंस के अंदर से भी आप घूम के सफवा टावर के अंदर जा सकते हैं। उसके अलावा जब आप सफवा टावर के 3rd फ्लोर पर जाएंगे तो वहाँ पे आप को दारुल गुफरान होटल मिलेगा। सफवा मार्केट के नीचे इजाद इमरजेंसी हॉस्पिटल भी है। उसके अलावा सफवा टावर के अंदर मार्केट्स हैं, फूड कॉर्नर है, आप देख सकते हैं। ये शॉप्स हैं, इर्द गिर्द बहुत ज्यादा कपड़ों की अबायाज, 2 रियाल की आपको यहाँ पे गिफ्ट्स बहुत अच्छे मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे 2 रियाल की, 3 रियाल की बहुत ज्यादा चीजें मिल जाती हैं जो आप गिफ्ट के तौर पर दे सकते हैं। सफवा 3 फ्लोर पे है बेसमेंट में, और 1st फ्लोर पे शॉप्स हैं। उसके अलावा 2nd फ्लोर पे फूड कॉर्नर है, 3rd फ्लोर पे दारुल गुफरान होटल है। दारुल गुफरान से पहले भी 2 और होटल्स हैं। सफवा टावर में आपको हर तरह का खाना मिल जाएगा, बहुत ही टेस्टी और रीजनेबल होता है। इस सफवा में आप आराम से शॉपिंग करें, खाना खाएं और उसके बाद अपने होटल में जाएं। अगर आपने हरम से दारुल गुफरान जाना है तो आपने 1st एक्सिलेटर लेना है, ऊपर जाना है। उसके बाद 3rd फ्लोर पे जब आप जाएंगे ना तो आप दारुल गुफरान में पहुंच जाएंगे। ये दारुल गुफरान की लॉबी है जो आपको सामने नजर आ रही है, इसको पास करके आप आगे जाएंगे तो आप इनकी मेन रिसेप्शन पे पहुंच जाएंगे। दारुल गुफरान से पहले 2 और
होटल्स हैं, आपने सीधा चलते जाना है, लास्ट कॉर्नर पे आपको दारुल गुफरान अल सफा होटल नजर आएगा, आपने वहां से अंदर एंटर हो जाना है तो आपको सामने दारुल गुफरान का बड़ा सा बोर्ड नजर आएगा, दारुल गुफरान का ये रिसेप्शन आपके सामने आएगा, आपने यहाँ पे एंटर हो जाना है, यहाँ से दारुल गुफरान का एरिया शुरू हो जाता है। ये इसकी मेन एंट्रेंस है, ये इसका रिसेप्शन एरिया है। आप साथ साथ फुटेजेस में, उसके अलावा वीडियोस में भी देख सकते हैं कि सफवा होटल कहाँ पे है। ये लॉबी है, बहुत अच्छा यहाँ पे आपको सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। ये इसका वेटिंग एरिया है, लॉबी कह लें आप इसको, काफी अच्छा होटल है, फुल फैसिलिटेट आपको करता है, किसी तरह की भी आपको जो है ना शिकायत या परेशानी का मौका नहीं मिलता। दूसरी बात, सबसे अच्छी चीज ये है कि हरम शरीफ के बिल्कुल सामने है, आपको आपके कम्फर्ट के मुताबिक, आपकी जरूरत के मुताबिक तमाम चीजें मिल जाती हैं। बेडरूम्स देखें आप, कितने अच्छे और लेविश किस्म के बेडरूम्स हैं, और आपको यहाँ से हरम व्यू तक नजर आता है, इतना हरम शरीफ के करीब है बिल्कुल। आप आराम से अपनी मर्जी के मुताबिक वन रूम, वन पर्सन रूम, टू रूम, क्वाड रूम, डबल क्वाड रूम, जैसे आपको मर्जी है, फुल बोर्ड, हाफ बोर्ड, जैसे आपको आपकी जो है फैसिलिटी के मुताबिक, आपके एक्सपेंसिव के मुताबिक जैसे आपको सूट करता है आप ले सकते हैं। वॉशरूम चेक करें, कितना जबरदस्त है, बहुत खूबसूरत है। उसके साथ इसके बिल्कुल साथ ही मस्जिद है, जिधर से आप देख सकते हैं कि हरम व्यू नजर आता है। वुमेन्स के लिए भी मस्जिद है और मेंस के लिए भी है, जहाँ पे आप जाके यहाँ पे नमाज भी पढ़ सकते हो और आपको हरम की भी आराम से साथ साथ ज़ियारत होती है। उसके अलावा यहाँ पे खाने पीने का बहुत बेहतरीन इंतजाम है, ये होटल एरिया स्टार्ट हो गया है जहाँ पे आपको बेहतरीन तरीके का इंटरनेशनल और नेशनल हर तरह का खाना मिलेगा। आपको इंडियन, पाकिस्तानी, एशियन, कॉन्टिनेंटल, उसके अलावा हर तरह का, स्पेनिश, इटालियन, हर तरह का यहाँ पे आपको फूड मिलेगा, डेजर्ट होगा, फ्रूट्स हैं, काफी ज्यादा वेराइटीज यहाँ पे आपको देखने में मिलेगी और काफी अच्छी चीजें आपको यहाँ पे खाने के लिए मिलेगी। अफ्तार और सहरी का बेहतरीन बुफे मिलता है, डिनर में बुफे आपको मिलता है, आम रूटीन में आपको ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर आपको बुफे में मिलता है यहाँ पे। मैं आपको दारुल गुफरान के रेस्टोरेंट में लेके जाती हूँ जहाँ पे जबरदस्त बुफे हमारा वेट कर रहा है। दारुल गुफरान के रेस्टोरेंट में है, दिस इज दारुल गुफरान रेस्टोरेंट, और ये बुफे है यहाँ पे, तो मैं आपको ये दिखाती हूँ। ये देखिए, इनके पास राइस है, सलाद है, और इसमें भी कुछ है, इसमें ये चिकन है, ठीक है, ये देखें, ये फिश है, ठीक है, उसके अलावा ये भी है, और ये देखें जी, ये क्या है, पहचान है वो जिसकी इतनी ज़्यादा टांग हुई होती, ऑक्टोपस वो है। उसके अलावा ये इन्होंने अभी बंद कर दिया, मैं ये चाट टाइप है, ठीक है। उसके अलावा ये है लज़ानिया और समोसास, और ये है जी बारबेक्यू स्टिक्स वगैरह, काफ़ी कुछ है यहाँ पे आपको खाने को मिलेगा अच्छा अच्छा सा। तो ये इनका बुफे है, ठीक है। ये देखें, ये सालन है, ग्रेवीज हैं, और ये भी है, कोई ग्रेव सूप है ये, ठीक है, और ये मीट्स है आपके पास, और ये भी कुछ ऐसा ही है। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे ना आपको वैरायटीज़ मिलेंगी। उसके अलावा इधर सैलेड वगैरह भी है, और ये बंस वगैरह है, देखेंगे काफ़ी कुछ है आपको यहाँ पे, काफ़ी ज़्यादा वैरायटी मिलेगी। इन्होंने बहुत प्यारा बनाया हुआ, ये देखिए इसकी सिटिंग अरेंजमेंट, अभी ये ज़रा होटल खाली हुआ है तो मैंने इसलिए इसकी बनाना शुरू किया। पहले यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग थे, ये इनके पास जूसेस हैं, पहले काफ़ी ज़्यादा लोग थे इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई। अभी ये थोड़ा सा नमाज के लिए फ्री हुआ है थोड़ा, तो मैंने इसकी बनाई। उसके बाद ये इन्होंने फ्रूट्स रखे हुए हैं, डिफरेंट फ्रूट्स हैं, आगे डिफरेंट स्वीट्स हैं, ये देखें हर तरह के फ्रूट्स हैं, बेहतरीन प्रेजेंटेशन है, जो आप खाना चाहें हर तरह के इनके पास फ्रूट्स वगैरह, ठीक है। उसके आगे ये इनके पास सैलेड है, हर तरह का सैलेड है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो यहाँ पे नहीं है, मतलब इतनी ज़बरदस्त प्रेजेंटेशन के साथ इन्होंने इसको किया हुआ है ना, कि ये चटनियाँ हैं एक दो, ठीक है, और ये जी इनके पास ये सैलेड्स हैं, ठीक है। अब आगे जाके मैं आपको इनकी ज़रा सी ना स्वीट्स भी दिखाती हूँ, दे हैव अ डिफरेंट स्वीट्स, यू कैन सी, ये देखिए ये स्ट्रॉबेरीज वगैरह और फ्रूट्स और ये स्वीट्स हैं डिफरेंट, ये देखिए, ठीक है, डिफरेंट स्वीट्स हैं इनकी,
और फिर उसके बाद ये देखिए यू कैन सी डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रूट स्वीट्स हैं, हर तरह की हैं और डेजर्ट्स हैं इनके पास काफ़ी अच्छे अच्छे से। ये देखें ये इनके पास डेजर्ट्स हैं, स्वीट्स हैं, ठीक है, काफ़ी ज़बरदस्त है। ये फिर फ्रूट्स एरिया है, कट फ्रूट्स हैं, प्रॉपर दूसरे तरह के फ्रूट्स हैं, आप इनको देख सकते हैं। ये देखें फिर उसके बाद इनका प्रॉपर से इनका जो है ना एरिया है, टी स्टॉल अलग से है, और फिर उसके बाद जो है ना शोर, ये इनके भी स्वीट्स हैं, इनके डेजर्ट्स हैं, ये देखें ये स्वीट्स हैं, डेजर्ट है, उसके बाद टी एरिया है, वहाँ पे इनका पूरा टी अरेंजमेंट है, जिन जो इनके पास हर तरह के टर्किश ब्लैक कॉफ़ी, मिल्क टी, नेस्कैफे, मिंट टी, ये देखें ये ब्राउन शुगर, वाइट शुगर, रेड टी, मिंट टी, नेस्कैफे कॉफ़ी, हॉट मिल्क वगैरह, हॉट टी, मिल्क टी सब है। फिर उसके बाद यहाँ पे स्नैक्स हैं, स्नैक्स में फ्राइज हैं, उसके अलावा शवारमा है, स्पेशल आपको यहाँ पे शवारमा बना के दे रहे हैं, ये देखें शवारमा हैं। उसके अलावा स्नैक्स में आपको ये देखें ये इनका किचन है, ये बना रहे हैं यहाँ पे खाना वगैरह ज़बरदस्त किस्म का, और ये इनका मेल है। फिर उसके बाद इनके पास बेस्किन रॉबिन आइसक्रीम है, ये देखें ठीक है, आइसक्रीम में आपके पास बेस्किन रॉबिन में यू हैव मैनी फ्लेवर्स लाइक दिस स्ट्रॉबेरी, वनीला, मैंगो, मोचा एंड चॉकलेट। सही, नमाज अजान, नमाज शुरू हो गई है और हम इधर बैठे हुए हैं, ईशा की अजान हो रही है और हम मज़े से इधर घूम रहे हैं। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त एरिया है और अच्छे से इन्होंने ना इसको सेट किया हुआ है और काफ़ी प्यारा बनाया हुआ है और काफ़ी आपके पास ऑप्शन भी हैं चीज़ों में और आप उनको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इसमें आपके पास इधर आपको बुफे मिलेगा, बुफे में आपको इफ्तार और रात का खाना जो है ना सब कुछ है। ये भी कुछ है, ये मछली है और ये जी मशरूम्स हैं, सॉस है और ये फिश है, ठीक है, और ये स्नैक्स वगैरह। अरे अजान शुरू हो गई है, अजान, ये जूसेस हैं हमारे पास जो कि लबन है, फ्रेश लबन है और ऑरेंज जूस है और करा के दा, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी ऑप्शंस हैं यहाँ पे। ये भी चटनी है और ये आपके पास लहम है, लहम राइस इसको, मतलब मीट राइस आप कह सकते हैं, मंदी टाइप कह सकते हैं आप इसको, ठीक है। ये तो आपके पास बहुत ज़्यादा यहाँ पे वैरायटी है और मीट सोर्स, चिकन, उसके अलावा डेजर्ट्स और स्नैक्स और लज़ानिया वगैरह, हर तरह की वैरायटी आपको यहाँ पे मिलेगी। ये दारुल कुफ्रान है जो कि सफ़ा टावर से आप अंदर आते हैं तो ये ऑर्चर्ड स्वीट्स के साथ दारुल कुफ्रान है, आप यहाँ पे आए और उसके अलावा आप अपना अच्छे से यहाँ पे होटल वगैरह बुक करके इधर रह सकते हैं। यहाँ पे इनका बीच में ही आपको है कि आपने इनका अफ्तार और मील लेना है बीच में कि नहीं, तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त है माशाल्लाह, बेहतरीन इन्होंने डेकोरेशन रमज़ान के लिहाज से की हुई है और बेहतरीन फूड है, ज़बरदस्त, इतनी वैरायटीज़ हैं, इतनी वैरायटीज़ हैं कि डिशेस गिन गिन के बंदा थक जाए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, एक एक लाइन के अंदर 14 है, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा आपके पास ऑप्शन है, आप ज़्यादा सी चीज़ें लेके खा सकते हैं। उसके अलावा मीट है, ग्रेवीज है, राइस है, हर तरह की चीज़ें हैं। तो इंशाल्लाह ताला मेरा ब्लॉग पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लोगों के साथ भी शेयर कीजिएगा, आपको मज़ा आएगा इधर आकर इंशाल्लाह। यहाँ का खाना, उसके अलावा इधर की सर्विस और आपको जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है, आपके कंफर्ट का, हर चीज़ का इतना ध्यान रखा जाता है, वो चीज़ बहुत ज़बरदस्त है। आप देखें, मैं साथ साथ आपको इसका विज़िट भी करवाती हूँ, इसकी लुक दिखाती हूँ, एक एक चीज़ इतने अच्छे से, इतने ऑर्गेनाइज्ड वे में इन्होंने हर चीज़ यहाँ पे सेट की हुई है, प्रेजेंट की हुई है। उसके अलावा बुफे में वैरायटी बहुत ज़्यादा है, मुझे, मैंने यहाँ पे कहीं भी इतनी ज़्यादा वैरायटी नहीं देखी है कि आपको
खाने में डिशेस भी मिल रही हैं, उसके अलावा इफ्तार का भी बेहतरीन इंतजाम है। देखिए स्नैक्स वगैरह हर चीज़, उसके अलावा फ्रूट्स में वैरायटी बहुत ज़्यादा है और डिफरेंट तरीके से प्रेजेंट किया हुआ है। ये देखिए माशाल्लाह ग्रेवीज हैं, राइस हैं, स्नैक्स हैं और लज़ानिया और उसके अलावा बारबेक्यू है। हर चीज़ जो है ना उसकी अमाउंट और क्वान्टिटी बहुत ज़्यादा है। ये ग्रेवीज स्टार्ट हो गई हैं माशाल्लाह और बस आगे आगे चलते चलते ये देखें जी, ये लज़ानिया पास्ता है, ज़बरदस्त सा मज़े का लग रहा है। और उसके बाद ये हमारे पास आ गए हैं अनियन फ्राइड, और उसके बाद ये आ गए हमारे पास समोसा रोल्स और नगेट्स वगैरह। उसके आगे यहाँ पे आ गया है जी बारबेक्यू, जो भी मैं बता रही थी। इसी तरह आगे बहुत ज़्यादा वेराइटीज़ हैं। अब आगे चल के जो है ना आपके पास डिनर आइटम्स में आ जाएगा राइस वगैरह। ये देखिए ग्रेवी है और सूप कह लें आप, ये एक तरह का सूप है। यहाँ पे दालों का सूप जो है ना बहुत ज़्यादा चलता है। उसके अलावा यहाँ पे ग्रीन पालक की कोई सब्जी वगैरह, और ये इसके अलावा राइस हैं, मशरूम्स वगैरह है, सॉसेस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पड़ी हुई हैं। डिफरेंट सॉसेस है, ग्रीन सॉस है, रेड चिली सॉस है, वाइट सॉस है। उसके अलावा आप चेक करें कि कितना ऑर्गेनाइज अच्छा सा ये रेस्टोरेंट बना हुआ है, खूबसूरत सा। ये देखिए यहाँ पे इनके बर्तन वगैरह इन्होंने रखे हुए हैं। उसके अलावा ड्रिंक्स में इनके पास बहुत ज़्यादा वैरायटी है, जूस, लेमनेट, ऑरेंज ड्रिंक्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा है। ये आप सैलेड्स चेक करें, कितना अच्छे से इन्होंने प्रेजेंट करके सैलेड को रखा हुआ है कि देख के बंदे का दिल करता है कि बंदा इसको खाए। इनकी प्रेजेंटेशन बहुत ज़बरदस्त है। आगे हम चलेंगे तो इंशाल्लाह ताला आगे हम डेजर्ट्स की तरफ आ रहे हैं। ये देखें ये सॉसेजेस वगैरह जो मैं अभी बोल रही थी ये वो पड़ी हुई हैं, और आगे ये सुशी वगैरह, ये आगे डेजर्ट शुरू हो रहे हैं इंशाल्लाह ताला, वो देखते हैं। उसके अलावा यहाँ पे टी, कॉफ़ी, उसमें भी बहुत ज़्यादा वेराइटी है। डेजर्ट्स का एरिया स्टार्ट हो गया है। ये हमारे पास केक्स वगैरह हैं, उसकी तरफ साइड से घूम के जाती हूँ और आपको वो भी दिखाती हूँ। ये भी केक है, पैन केक है, चीज़ पैन केक है, और बहुत यम्मी सा लग रहा है देखने में। अली वीडियो बना रहे हैं, साथ साथ मैं बोली जा रही हूँ, और क्योंकि पहले मैंने वीडियो बनाई थी अब अली बना रहे हैं और मैं साथ साथ बोल रही हूँ। ये डेजर्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा, और थोड़ा सा क्लोज लुक दिखाते हैं आपको। ये देखें माशाल्लाह हर एरिया का जो है ना इन्होंने बना के रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ये इंटरनेशनल है तो हर तरह के लोग आते हैं। पेस्ट्रीज वगैरह चेक करें, हर चीज़ इतनी निफासत से, इतना बेहतरीन तरीके से बनाई हुई है ना, और उसको प्रेजेंट भी उतने ही अच्छे तरीके से किया है। अब ये भी स्नैक्स वाला एरिया, पेस्ट्रीज वगैरह है, केक्स हैं, स्नैक्स, चॉकलेट्स वगैरह हैं। अब इंशाल्लाह ताला आगे की तरफ हम चलते हैं और आपको इनका दूसरा एरिया दिखाती हूँ। उसके अलावा सबसे मज़े की मुझे यहाँ पे चीज़ लगी कि यहाँ पे फ्रेश जो है ना शॉर्मास आपको बना के दे रहे हैं। फ्रेश इतना मज़े का ये जो एरिया ना किचन वाला, यहाँ पे आपको फ्रेश शॉर्मा आपके सामने खड़े खड़े बना के दे रहे हैं। ये भी एप्पल्स वगैरह और ये मतलब फ्रूट्स पड़े हैं जो अनकट है, ऐसे ही पड़े हुए हैं कि आप इनमें से जो चीज़ चाहे ना, पूरे का पूरा जेलीज फ्रूट्स वगैरह पड़े हैं, आप इनमें से खा सकते हैं। उसके अलावा ये आ गया टी कॉर्नर, यहाँ पे आपको ब्राउन शुगर, वाइट शुगर मिलेगी। उसके बाद नेस्कैफे कॉफ़ी है, लिप्टन हलीब है, ब्लैक टी है, ग्रीन टी है। टीज़ में भी इनके पास बहुत ज़्यादा वेराइटी है, काफ़ी ज़्यादा आपको आइटम्स मिलेंगे इंशाल्लाह ताला। ये देखिए माशाल्लाह। तो मेरे ख्याल में अगर आप अपना हज और उमरा प्लान करते हैं तो दारुल गुफरान आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। एक तो हरम शरीफ के बिल्कुल करीब है, आप कहीं से भी जा सकते हो। अजान शुरू हो आप फौरन दारुल गुफरान से निकलो और फौरन से पहुँच जाओ, बहुत करीब है, आराम से आप जल्दी से चले जा सकते हैं। दूसरा आपको सर्विस इतनी अच्छी प्रोवाइड करते हैं कि आपको रूम में ही हर चीज़ अवेलेबल है। उसके अलावा आपके पास रेस्टोरेंट इतना अच्छा है, आपको किसी चीज़ की टेंशन ही नहीं है। खाना आपको अंदर मिल रहा है, शॉपिंग अंदर मिल रही है, हर चीज अंदर मिल रही है। बस आप जाओ और आराम से जो है ना अपना उमरा करो, इबादत करो, अपने उसमें मशगूल रहो, आराम से होटल में आओ, सो, खाओ, पियो, शॉपिंग करो, सब कुछ अंदर ही। तो मेरे ख्याल में ये बेहतरीन ऑप्शन है, आगे जैसे आपको बेहतर लगे। और एक बहुत जरूरी बात, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने लोगों के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि मेरा चैनल आगे ग्रो करे। आपकी मदद के साथ ही मेरा चैनल आगे से आगे ग्रो कर सकता है। और मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होती हूँ, तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।